भाई और बहनों, क्या आप जानते हैं सीने में जकड़न के लिए कुछ घरेलू उपाय आप आजमा जैसे अदरक का सेवन करें। अदरक में बलगम को कम करने के गुण होते हैं। आप अदरक की चाय पी सकते हैं और थोड़े से अदरक के रस को शहद में मिलाकर सेवन कर सकते हैं। ध्यान दें, ये घरेलू उपचार शुरुआती छाती की जकड़न के लिए कारगर हो सकते हैं, लेकिन अगर ये उपाय कुछ दिनों में भी काम न करें तो डॉक्टर से जरूर संपर्क करें।